सुनहरी तितली। एक दिन चिंकू हाथी जंगल की सैर कर रहा था। उसे हर रोज़ सैर पर जाना बहुत पसंद था। सैर करते हुए वो एक दिन जंगल के कोने तक चला गया और उसे एक बहुत बड़ा पेड़ दिखाई दिया। अरे वाह, इतना बड़ा पेड़ मैंने आज तक नहीं देखा। अरे वाह! चिंकू हाथी काफ़ी देर तक पेड़ के आसपास घूमता रहा। खुशी से वो चलता, अचानक वो भागता हुआ गिर गया और फिर उसके पैर में चोट लग गई। मम्मा! चिंकू हाथी को बहुत दर्द हुआ और वो रोता हुआ अपनी मामा को पुकारता रहा। माँ, तुम कहाँ हो? माँ! चिंकू हाथी की आवाज़ सुनकर पेड़ पर बैठे हुए जाल से तितली उड़कर उसके पास आई। तितली ने उससे प्यार से कहा, परेशान मत हो प्यारे हाथी, मैं अभी तुम्हें ठीक कर देती हूँ। तितली हाथी के पैर पर बैठ गई और बैठते ही हाथी का रंग सोने का हो गया। तितली ने अपने जादू से हाथी की चोट बिल्कुल ठीक कर दी। अरे वाह, तुम तो जादुई सुनहरी तितली लगती हो। हाँ, बिल्कुल ठीक, मुझे जानवरों की चोट ठीक करने की शक्ति मिली है। मैं बहुत पहले से ही इस तरह कर रही हूँ। तुम आज पहली दफ़ा इस तरफ आए हो, इसलिए तुम मुझे नहीं जानते। हाँ, लेकिन तुम जंगल के इस कोने में ही क्यों रहती हो? यहाँ तो कोई भी जानवर नहीं आता ना। मैं पहले अपने खानदान और सभी जानवरों के साथ रहती थी, लेकिन वहाँ हमारा कोई भी ख्याल नहीं रखता था और सभी जानवर हमसे बहुत बड़े थे, जवान थे, इसीलिए हमें बहुत सी जानवरों ने परेशान भी किया था। तो मैं और मेरा पूरा खानदान हम जंगल के इस कोने में आकर रहने लगे। हाथी को तितली की बात का बहुत बुरा लगा और उसने उसे साथ चलने को कहा। क्यों ना तुम मेरे साथ जंगल वापस चलो, मैं तुम्हारा ख्याल रखूँगा। मैं वादा करता हूँ, मेरी माँ, मेरी बहन और मेरा पूरा खानदान बहुत बड़ा है, वो सब तुम्हारा ख्याल रखेंगे। हम दोनों साथ मिलकर सभी जानवरों को समझाएंगे। तितली हाथी की बात खुशी खुशी मान जाती है और वो अपने खानदान को मनाकर हाथी के साथ खुशी खुशी जंगल में चली जाती है। जादू के सहारे बाकी जानवरों की भी मदद हो गई। ही बहुत खुश था। प्यारे बच्चों, मेरे चैनल रिमशा रज़ ऑफिशियल यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। अल्लाह हाफिज़।